welcome back to my channel after a long gap. So I'm really sorry guys, इसमें 1 month में कोई भी video कुछ भी मैंने upload नहीं की क्योंकि मेरी बहुत कुछ problem थी. तो मैं आज आपसे पूरे 1 month में मैंने क्या क्या किया है तो वो बात करते करते मैं makeup करूँगी. तो today is a chit chat video. So stop talking, start doing. Let's get started. So at first मैंने मेरी face clean कर लिया है तो मैंने आज ये टोनर यूज़ करूँगी. दिस इज़ बाय बार्टिक. देन इसको मैं ऐसा डैबिंग मोशन में ऐसे अप्लाई करूँगी. आई लव दिस. देन आई एम यूजिंग द अनलॉक मिक्सी 5 सीरम. इट्स अ मिरेकल सीरम फॉर मी. So I will just one drop here and one drop here, little bit here and here. Then I am applying this all over my face and also my under eye. Now I'm taking the antioxidant under eye cream by L'Oreal. I love this under eye gel. Use करने के बाद मेरी dark circle बहुत कम हो गई है. तो I'll recommend you guys try this. This is a magical for me. आप लोगों ने अगर मेरी पिछले वीडियो पे देखा होगा तो आप लोगों को पता ही है कि मेरी बहुत सारी डार्क सर्कल थी. तो अभी थोड़ी कम है इसको यूज़ करने के बाद. नाउ आई एम यूजिंग द बार्टिक मॉर्निंग निक्टर मॉइस्चराइज़र. सो मैंने पूरे विंटर पे मैंने ये यूज़ किया है मॉइस्चराइज़र. तो आई लव दिस मॉइस्चराइज़र. ये मेरी स्किन को बहुत ही हाइड्रेट रखती है. तो पिछले 1 month पे गाइस मैं बहुत ही डिसअपॉइंटमेंट हूँ क्योंकि मैं विंटर में क्रिसमस की वीडियो मतलब क्रिसमस की वीडियो मैंने बनाई थी. उसके बाद न्यू ईयर की वीडियो बनाई थी लेकिन मेरी जो हार्ड डिस्क थी कंप्यूटर की तो वो ख़राब हो चुकी थी. दैट्स वाई मेरी जितने सारे वीडियो थी वो सब रिमूव हो गए थे. सो दैट्स वाई मैंने कुछ भी मैंने वीडियो अपलोड नहीं कर पाई थी. उसके लिए मैं बहुत सैड थी. सो दैट्स वाई आई एम सो सॉरी गाइस, मैं विंटर पे कोई वीडियो अपलोड नहीं की. ओके सो फॉर नेक्स्ट आई एम यूजिंग द लिप बाम बाय गुड वाइब्स. गाइस आई लव दिस लिप बाम. ये थोड़ी ड्राई है, कोल्ड प्रेस है. यू कैन सी इट्स अ कोल्ड प्रेस. मैं इसको वैसे मेरी उल्टे. So I love this lip balm because it's just such an amazing product. मैंने ऐसे lip balm पहले use नहीं की थी. थोड़ी dry है लेकिन lip में use करने के बाद melt हो जाती है. And it's feel like original coconut. मुझे लगता है मैं original coconut मेरी lip पे लगा रही हूँ. And it tastes like a coconut flavor. So I love coconut, you guys know. Next, I'm using the L'Oreal Super Blendable Foundation. Now I'm applying this. So then, उसके बाद जनवरी पे मेरी ब्रदर्स की जो डॉटर है तो उसकी राइज सेरेमनी थी. तो दैट्स वाई मैं बहुत ही बिजी थी उसके लिए. Next, I'm using the Maybelline Age Wine Concealer, and my shade is
Shant and I'm taking underneath my eyes, bridge of my nose, little around my mouth. Under contour B. Then I am blending this all with my Tam Beauty Blender. Also my eye. It gives so natural finish. I love this. So up next, for setting this all in place, I am using the Rimmel Stay Matte Foundation Rimmel Stay Matte Powder. Finally, मैं आज बैठ के एक मेकअप लुक क्रिएट कर रही हूँ एंड मैं सोच भी नहीं पाई कि मैं इस मंथ पे भी कर पाऊँगी या नहीं सो मैंने कर लिया सो नाउ आई एम यूजिंग द फ्रीडम प्रो ब्लश एंड आई एम टेकिंग द कंटूर शेड द नेचुरल कंटूर शेड हियर तो मैं ज़्यादा कंटूर नहीं करूँगी जस्ट अ लिटिल बिट Little bit on my nose. My forehead. Now I'm using the blush shade. This pinkish light baby pink shade. मैं इस शेड को बहुत पसंद करती हूँ because it gives me a natural finish. Give me so natural dewy finish. I'm taking the highlight shade, this shade right here. I'm taking a little quantity. It looks so natural glowy look which I personally love now for the eyebrows for that I'm using the Faces Ultimate Pro pencil why it's not focusing okay so the Faces Ultimate Pro Okay, now I am done with my beautiful eyebrows. Not as beautiful. Now I'm moving on to the eyes. So for that I'm using the City Mini palette by Maybelline. I love this all shade and this is my all-time favorite eyeshadow. And I'm taking this shade. This copper gold shade. It's this copper gold shade so I'm taking with my finger I'm not using anything not
because I like the natural finish. So मैं इसको पूरी eyelid पे मैं इसको apply कर रही हूँ and it feels like so natural finish. This eyeshadow is for any parties. आप इसको apply कर सकते हैं. आप थोड़ा light भी try कर सकते हो, कोई deep भी try कर सकते हो. आप देख सकते हैं इस side पे मैं थोड़ी dark किया है और इस side पे मैंने कम use किया है. So it feels so natural finish like and I personally love this finish. So फिंगर से ही पूरी आईलिड पे मैं इसको यूज करूंगी और इसको थोड़ा कम करूंगी बिकॉज़ आई वांट नेचुरल फिनिश. नेक्स्ट आई एम यूजिंग दिस आईलैश फ्रॉम पैक, द पैक 57 आईलैश. सो गाइस आई एम बैक विथ माय आईलैश. सो मैं इस आईलैश के ऊपर इस शेड का अप्लाई करूंगी, दिस ब्लैक स्मोकी ब्लैक गोल्डिश ब्लैक कॉपर व्हाट शेड आई डोंट नो बट आई एम जस्ट ऑब्सेस्ड विद दिस शेड. सो तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं करूंगी, मैं सिर्फ इस लाइन को हाइड करने के लिए थोड़ी सी इस शेड को मैं मेरी आईज पे अप्लाई करूंगी. For mascara, I'm using the Lash Tensioner mascara by Maybelline. I will apply this just a one coat. For the lip, I'm using the MAC Rubio and my shade is Rubio. So for winter, you can winter pe aap light makeup ke saath red lip agar try karna chahte ho to aap try kar sakte ho. See light makeup ke saath red lip bahut hi bright lag rahe and I am flattering myself. So guys, this is the final look. You can see after a long gap मैंने एक look create किया हूँ. तो शायद आप लोगों को पसंद है क्योंकि अब में से बहुत सारे लोगों ने मुझे question की है, request की है कि एक simple look देने के लिए. So with a bold lip you can try this look. अगर आप लोगों के पास eyelash नहीं है, आप लोग अगर eyelash पढ़ना पसंद नहीं करते हो तो आप सिर्फ मस्कारा से आप ट्राई कर सकते हो, मस्कारा के 3-4 कोट लगाने के बाद. सो गाइस दिस इज द फाइनल लुक. आई लव दिस लुक, इट्स सच अमेजिंग लुक. यू कैन सी आप लोग कोई भी पार्टी और कोई भी फंक्शन पे आप ट्राई कर सकते हो. आप रेड लिप पसंद नहीं करते हो तो आप न्यूट लिप भी ट्राई कर सकते हो, कोई भी लिप शेड यू कैन ट्राई. आई एम सो सॉरी फॉर माई दिस लॉन्ग गैप एंड आई प्रोमिस यू गाइस मैं इसके बाद पूरी एक्टिव रह के मैं आप लोगों के लिए बहुत बहुत वीडियो में बनाऊंगी और कोई मिस्टेक नहीं होगा इसके बाद. इफ़ यू लाइक दिस लुक प्लीज डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्लीज कमेंट मी. आई होप यू गाइस विल लाइक दिस वीडियो. सो आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो. बाय.